Hello students, I am Mukti Sir from Easy Learning Center and we are studying plant tissues, animal tissues, means science chapter 6, that is tissues. We have already completed plant tissues and last lecture. Now today we are moving towards the animal tissues. Animal tissues. On the basis of the functions they perform, animal tissues are classified into four basic types, namely epithelial, connective, muscular, and nervous. Okay, so animal tissues are basically of four types. They are epithelial tissues, connective tissues, muscular tissues, and nervous tissue. See, you have to learn this chart very, very, very perfectly so you can remember all the types of tissues. See, epithelial tissues are further divided into squamous epithelial, cuboidal epithelial, columnar epithelial, ciliated columnar epithelial, and glandular epithelial tissues. Okay, squamous epithelial tissues are of two types, simple and stratified. Okay, now connective tissues are of these types, blood, bone, cartilage, tendon, ligament, areolar, and adipose tissue. And then muscular tissue is further divided into three types, striated muscular tissue, unstriated muscular tissues, and cardiac muscular tissues. And last, nervous tissue is not further divided in anything. Okay, so it's very easy and simple. Okay, so today we will see epithelial tissue in detail, its types. Okay, and in the next lecture we will go with the next one. Today only epithelial tissues. Epithelial tissues, epi means outer. The covering or protective tissue in the animal body are epithelial tissues. They are protective layer of our body. So आप लोगों को ये पता चल ही गया होगा कि हमारी बॉडी का प्रोटेक्टिव टिश्यू जो बॉडी को कवर कर रहा है, फुल बॉडी कवर्ड बाय इट, वो क्या है? यस, एब्सोल्युटली राइट, आवर स्किन. तो इट्स मेड अप ऑफ एपिथेलियल टिश्यू. इट इज द सिंपलेस्ट प्रोटेक्टिव टिश्यू ऑफ द एनिमल बॉडी विच कवर्स मोस्ट ऑर्गन्स एंड कैविटीज ऑफ द बॉडी. इट फॉर्म्स अ बैरियर टू कीप डिफरेंट बॉडी सिस्टम सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर. देखिए, ये हमारी बॉडी को एनवायरमेंट से तो सेपरेट रखता ही है. बॉडी के अंदर के डिपार्टमेंट को एनवायरमेंट, बाहरी एनवायरमेंट से सेपरेट रखता है, प्रोटेक्टेड रखता है. वैसे ही वो इंटरनल बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गन को भी एक दूसरे से सेपरेट रखता है, क्योंकि हमारे सारे बॉडी के ऑर्गन्स के टास्क अलग अलग है. अगर वो मिक्सअप हो जाते तो पूरा टास्क कैसा हो जाता था? मिक्सअप, गड़बड़ा जाता सब. ओके, तो उनको सेपरेट रखना बहुत ही जरूरी है, जो ये कर लेता है. सेल्स आर टाइटली पैक्ड एंड फॉर्म अ कंटीन्यूअस शेप. क्यों भाई? इनको गार्डिंग करना है, प्रोटेक्टिंग करना है, तो प्रोटेक्शन के लिए उनके बीच में जगह ना होनी चाहिए. अगर ये टाइटली पैक ना हुए होते तो उनके बीच की जगह में से कोई भी अंदर चला जाता. ओके, सो दे मस्ट बी टाइटली पैक्ड एंड दे आर forming a continuous sheet. There is almost no intercellular space between them. Intercellular space ही नहीं है ताकि कोई भी अंदर घुसने ना पाए. Okay, they have a very small amount of cementing material between them. इनके बीच में cementing material बहुत ही कम होता है, but they are continuous in manner. Okay, the epithelium is separated from underlying tissue by an extracellular fibrous basement membrane containing collagen. Collagen fiber से वो सेपरेट हुए होते हैं. ऑन द बेसिस ऑफ शेप ऑफ द सेल्स एंड देयर अरेंजमेंट, एपिथेलियल टिश्यूज आर फर्दर क्लासिफाइड एज स्क्वैमस एपिथेलियम. हमने देखा ये उसके सारे टाइप, उसमें हम पहले देखेंगे स्क्वैमस एपिथेलियम. अभी देखिए, ये स्क्वैमस, इसमें ये SQUA, स्क्वा, उसका मतलब आपको पता ही है. इससे हमारा नोन मैथमेटिकल वर्ड कौन सा है? स्क्वायर. एब्सोल्युटली राइट. तो जो भी सेल्स एपिथेलियम के ऐसे हैं कि जिनका शेप कैसा है, स्क्वायर शेप का, तो उसको हम बोलेंगे स्क्वैमस एपिथेलियम. कितना इजी. देखिए, नाम से ही पता चल जाता है कि उसका शेप कैसा होगा. स्क्वैमस एपिथेलियम, द स्किन विच प्रोटेक्ट्स द बॉडी इज आल्सो मेड अप ऑफ स्क्वैमस एपिथेलियम. इट इज फर्दर कैटेगराइज एज सिंपल एंड स्ट्रेटिफाइड. पहले देखते हैं सिंपल वाले, सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम.
The cells are very thin and flat and appears as tiles over a floor. It is single layered and closely fitted. जैसे कि आप अभी जिस भी रूम में बैठे हो उसमें आप देखिए नीचे कि जो टाइल्स है वो कैसे अरेंज हुई होती है. एक स्क्वायर शेप की, अगर आपके आपके घर में स्क्वायर शेप की टाइल्स अरेंज की हुई है तो देखिए फ्लोर पे कि स्क्वायर शेप की एक टाइल्स के बाजू में दूसरी, उसके बाजू में दूसरी, उसके बाजू में तीसरी, वैसे सारी अरेंज हुई है कैसे लाइन में. फ्लैट है सारी, थीन है और स्प्रेडेड ओवर द होल फ्लोर. तो सिंगल लेयर है उसका. किसी के घर में ऐसा है कि एक टाइल्स के ऊपर दूसरी, दूसरे के ऊपर तीसरी, ऐसे ऊपर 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 अरेंजमेंट किया हुआ है? नो, दे आर अरेंज साइड बाई साइड. तो वैसे ही ये सिंपल वाले स्क्वेमस एपिथेलियम हमारी बॉडी पे अरेंज हुए होते हैं. इट फॉर्म्स अ डेलिकेट लाइनिंग ऑफ ब्लड वेसल एंड लंग्स एल्वियोली वेयर सब्सटेंस ट्रांसपोर्ट अकर्स थ्रू अ सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन. देखिए ये कहाँ पे आया हुआ है, मतलब इसका लोकेशन हमारी बॉडी में कहाँ पे है, तो वो है ब्लड वेसल के डेलिकेट लाइनिंग में, लंग्स की एल्वियोली में. अब आप बोलोगे ये लंग्स का एल्वियोली मतलब क्या है, तो ये है ना डिटेल में, 10th में आएगा. आप ऐसा मान लीजिए कि लंग्स में ऐसा एक डिपार्टमेंट है जो गैसेस को ट्रांसपोर्ट करता है, मतलब ऑक्सीजन इनहेल करता है और कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करता है. तो वो लंग्स का जो डिपार्टमेंट है इनसाइड अवर लंग्स वो है एल्वियोली. और मैं आसानी से समझने के लिए आपको बताऊं कि वो कैसा दिखता है. इट्स लाइक अ बंच ऑफ ग्रेप्स, ग्रेप्स होती है ना वैसा ये दिखता है, लेकिन वो ग्रेप्स जितना बड़ा नहीं होता, बस उसका शेप ऐसा होता है, बंच होता है. ओके, तो ये एल्वियोली है, उसकी डेलिकेट लाइनिंग में ये अरेंज हुआ होता है. कौन? स्क्वेमस, सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियम टिश्यू. वेयर सब्सटेंस ट्रांसपोर्ट अकर थ्रू अ सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन. यहाँ पे सिलेक्शन होके परमिशन मिलती है किसको अंदर जाना है किसको बाहर जाना है, वो सिलेक्शन यहाँ पे होता है. इट ऑल्सो कवर्स ईसोफेगस एंड लाइनिंग ऑफ माउथ. अब आप बोलोगे ईसोफेगस क्या है, और देखिए प्रोनाउंस किया है मैंने ईसोफेगस और स्पेलिंग चालू होती है ओ से, तो आप बोलोगे इसका तो प्रोनाउंसिएशन ओइसोफेगस होना चाहिए. भाई आपको ऐसा करना होता आप कर सकते हो, स्पेलिंग राइट लिखना. ओके, तो ये है ईसोफेगस, ये है हमारी एलिमेंट्री कैनाल. एलिमेंट्री कैनाल में जो फूड पाइप है आप उसको जानते हो फूड पाइप के नाम से. दो पाइप हमारे बॉडी में होते हैं, जैसे विंड पाइप एंड फूड पाइप. तो नोज से जो कनेक्टेड है दैट इज विंड पाइप, एंड माउथ से जो हम खाना खाते हैं वो स्टमक में जाता है, वो जिस रास्ते से जाता है ना वो है हमारी फूड पाइप. एंड फूड पाइप है ईसोफेगस. फूड पाइप का साइंटिफिक नेम है, बायोलॉजिकल नेम है ईसोफेगस. ओके, अगर आपको ईसोफेगस नहीं याद रह रहा है तो आप बीच में बाजू में ब्रैकेट में फूड पाइप लिख देना तो समझने में आसानी होगी. ओके, वैसे भी ये नाम तो आपको याद करना ही पड़ेगा कि फूड पाइप को ईसोफेगस बोलते हैं. क्यों? क्योंकि 10th में तो ये आने ही वाला है, पूरी एलिमेंट्री कैनाल का स्टडी है. ओके, तो यहाँ से एक एक पार्ट का नाम आप याद रख कर आपका काम आसान कर सकते हो. नाउ सेकंड वन, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम. नाउ स्ट्रेटिफाइड मतलब स्ट्रेटा, स्ट्रेटम मतलब लेयर्स, एक के ऊपर एक लेयर बना हुआ है. सेल्स आर अरेंज्ड इन मेनी लेयर्स टू प्रिवेंट देयर वियर एंड टियर. वियर एंड टियर मतलब जो एटमॉस्फेयर के डायरेक्ट कांटेक्ट में है, अपर लेयर. तो अपर लेयर के सेल तो कंटिन्यूअसली डैमेज होते रहते हैं, तो फिर उसकी जगह पे प्रोटेक्शन कौन करेगा? तो जहाँ पे ऐसा वियर एंड टियर का प्रॉब्लम इश्यूज है उस जगह पे बहुत सारे लेयर बन जाते हैं, और ये लेयर इतने प्रोटेक्टिव है, इतने सपोर्ट करते हैं. देखिए कितने सारे लेयर है. तो अगर वियर एंड टियर की वजह से, एटमोस्फेरिक डैमेज की वजह से अगर अपर लेयर डैमेज हुआ और निकल गया तो कोई बात नहीं, नीचे वाला लेयर ऊपर आ जाएगा विच विल प्रोटेक्ट अवर बॉडी. ओके, वैसे ही नीचे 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 यहाँ से लेयर बनते ही जाएंगे और ऊपर आते ही जाएंगे. ऊपर का लेयर कंटिन्यूअसली डिटोरिएट होके, डैमेज होके रिमूव आउट होता ही जाएगा और नीचे से नए आते रहेंगे. तो ऐसे टाइप के सेल्स है वो है स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम. अब ये कहाँ पे है? इट इज फाउंड इन द आउटर साइड ऑफ स्किन एज इट इज हाईली रेजिस्टेंट टू मैकेनिकल इंजरी एंड इज वाटर प्रूफ. देखिए आपके स्किन, स्किन में आप आपके हाथों में देखोगे ना तो आपको ऐसे ही दिखेंगे, टाइल्स के अकॉर्डिंग अरेंज हुए हैं, जैसे ब्रिक्स रखी होती है ना एक के ऊपर एक के ऊपर एक, वैसे ही दिखेंगे. जहां पे आपका रिस्ट है, रिस्ट के पास आप देखे वहां पे आपको देखने को मिलेंगे ऐसे सेल्स. ओके, तो ये है स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम. सेकेंड वन है क्यूबॉइडल एपिथेलियम. तो नाम से ही पता चल गया
इनका शेप कैसा होगा? क्यूबॉइडल, क्यूब शेप. ओके, विच हैव राउंड न्यूक्लियस. देखिए दिख भी रही है यहाँ पे कितनी ब्यूटीफुली अरेंज हुई. तो क्यूबॉइडल एपिथेलियम, इट फॉर्म्स लाइनिंग ऑफ किडनी ट्यूब्यूल्स एंड डक्ट्स ऑफ सलाइवरी ग्लैंड वेयर इट प्रोवाइड्स मैकेनिकल सपोर्ट. देखिए कहाँ पे है इसका लोकेशन, लाइनिंग ऑफ किडनी ट्यूब्यूल्स, किडनी की जो ट्यूब्यूल्स है उसकी लाइनिंग में ये प्रेजेंट है. एंड डक्ट ऑफ सलाइवरी ग्लैंड, सलाइवरी ग्लैंड कहाँ पे आती है बताए आपको? देखिए आपकी फेवरेट चीज, अगर आपको खाने की फेवरेट चीज आपकी आपके सामने रख दी जाए तो आपके मुंह में क्या आता है? आप बोलोगे पानी आता है. वो पानी नहीं है, दैट इज सलाइवा. तो सलाइवरी ग्लैंड हमारे चीक के अंदर होता है, जो सलाइवरी ग्लैंड वो प्रोड्यूस करता है लिक्विड, सिक्रेटरी लिक्विड है जो हम उसको पानी बोलते हैं. लेकिन वो पानी जैसा दिखता है पानी है नहीं, उसके अंदर एंजाइम प्रेजेंट है जो हमारे फूड को डाइजेस्ट करेगा. तो ये है सलाइवरी ग्लैंड, उसकी डक्ट की लाइनिंग, डक्ट मतलब ट्यूब, तो ट्यूब की लाइनिंग में प्रेजेंट है. वेर इट प्रोवाइड्स मैकेनिकल सपोर्ट, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है. इट ऑल्सो फॉर्म्स जर्मिनल एपिथेलियम ऑफ गोनाड्स. जर्मिनल एपिथेलियम मतलब क्या? तो जर्मिनल, जर्मिनेशन वर्ड आपने सुना होगा, तो जर्मिनेशन का मतलब है रिप्रोडक्शन. तो यहाँ से जर्मिनल एपिथेलियम बनता है, इसका मतलब ये है कि यहाँ से नए सेल्स प्रोड्यूस होते हैं. ओके, इट हेल्प्स इन एब्जॉर्प्शन, एक्सक्रीशन एंड सिक्रेशन. ये तीन फंक्शन इसका है, एब्जॉर्ब करना, एक्सक्रेट करना एंड सिक्रेट करना. अभी आप बोलोगे एक्सक्रेट एंड सिक्रेट में क्या डिफरेंस है? भाई बहुत डिफरेंस है. एक्सक्रेट करना मतलब कि जो वेस्टेज है उसको रिमूव आउट कर देना, एंड सिक्रेट करना का मतलब ये है कि उसके अंदर कुछ ऐसी प्रोडक्ट बन रही है जो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही यूजफुल है, तो उसको बोलते हैं सिक्रीशन. क्लियर? नाउ कॉलमनर एपिथेलियम, नाम से ये पता चल जाएगा, कॉलम बनाएगा, कॉलम जैसा शेप. कॉलम मतलब कैसा? टॉल पिलर लाइक सेल्स विद इलोंगेटेड न्यूक्लियस. देखिए यहाँ पे सर्क्यूलर न्यूक्लियस थी, उसके अंदर एलोंगेटेड होगी. इट इज यूजली फाउंड इन द इनर लाइनिंग ऑफ इंटेस्टाइन वेयर एब्जॉर्प्शन एंड सेक्रेशन अकर. इंटेस्टाइन की इनर लाइनिंग है वो कॉलमनर एपिथेलियम से बनी है, जिसके अंदर एब्जॉर्प्शन एंड सेक्रेशन होता है. वो पार्ट की लाइनिंग कॉलमनर एपिथेलियम से बनी है. इट फैसिलिटेट्स मूवमेंट अक्रॉस एपिथेलियल बैरियर. एपिथेलियल बैरियर मतलब एपिथेलियल सेल का जो पूरा बैरियर है, पूरी उनकी लाइनिंग है, उसके अक्रॉस मूवमेंट को ये अवेलेबल करता है, अलाउ करता है. ओके, फोर्थ वन, सिलिएटेड कॉलमनर एपिथेलियम. अब आप बोलोगे कॉलमनर तो हमने देख लिया, अब ये सिलिएटेड क्या है? तो ये सीलिया आपको पता है, याद है आपको सीलिया? कहाँ सुना था हमने ये सीलिया? यस, पैरामीसियम. पैरामीसियम के सराउंडिंग, बॉडी के सराउंडिंग में सीलिया प्रेजेंट होते थे ना, तो वो क्या था? सीलिया मतलब हेयर लाइक स्ट्रक्चर, हेयर जैसे स्ट्रक्चर है सीलिया. तो यहाँ पे कॉलमनर सेल हमारे ऐसे हैं जिसके सिर पे बाल है. ओके, तो याद रखने में आसानी रहेगी. देखिए ये कॉलमनर एपिथेलियम, अगर ये कॉलमनर होते तो इतने ही होते हैं, है ना, पिलर जैसे. इसके न्यूक्लियस देखिए एलोंगेटेड है, सर्कुलर नहीं है. अगर इनके सिर पे बाल आ गए, देखिए ये बालों वाला है ना, हेयर लाइक स्ट्रक्चर, तो इनके सिर पे अगर बाल आ गए तो वो हो जाएंगे सिलिएटेड कॉलमनर एपिथेलियम. ओके, When columnar epithelial cells possesses cilia, hair-like projection, it is called ciliated columnar epithelium. The cilia have the ability to move. Cilia का मतलब cilia यहाँ पे use क्यों हुआ है? क्योंकि cilia के पास ability है movement की. Their movement pushes substance forward like mucus. अभी आप बोलोगे ये mucus क्या है? तो जब आपको सर्दी होती है तो आपके नाक में से जो liquid निकलता है sticky, white, तो वो जो लिक्विड है वो है, उसका नाम है म्यूकस. आपके मन में आ गया होगा कितनी गंदी बात करी, भाई ये बहुत ही काम का है. ये म्यूकस है ना, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट लिक्विड है जो हमारे नोज में प्रेजेंट है. नोज में ही नहीं, बॉडी के बहुत सारे पार्ट में ये प्रेजेंट है. लेकिन ये जो म्यूकस है ना, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट मटेरियल है हमारी बॉडी का. ये हमारी इम्यूनिटी सिस्टम है वो सिक्रेट करती है. और क्यों सिक्रेट करती है? आप बोलोगे इतना गंदा क्यों सिक्रेट करती है? तो गंदगी बाहर की हमारी बॉडी में ना चली जाए, इसलिए ये प्रोटेक्शन लेयर है, प्रोटेक्टिव लेयर है. आप देखिए आपके नोज में ये कब ज्यादा आ जाता है? जब आपको सर्दी हुई हो. अभी सर्दी हुई है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपके बॉडी में इन्फ्लुएंजा वायरस एंट्री लेने की ट्राई कर रहा है. तो वो कहाँ से एंट्री करेगा? एयर में से, नोज में से.
तो नोज में वो जैसे ही एंटर होगा तो ये म्यूकस उसको पकड़ लेगा और बॉडी में अंदर नहीं जाने देगा, ताकि हम प्रोटेक्ट हो जाए, हमें कोई डिजीज ना हो। वैसे ही बहुत सारे वायरस बैक्टीरिया को ये प्रोटेक्ट करता है म्यूकस। ओके, ये म्यूकस को मूवमेंट करवाने के लिए सीलिया हेल्प करता है। नाउ अभी आप कभी भी ऐसा नहीं सोचोगे कि नाक में से सर्दी बह रही है, या ऐसा आपके मन में नहीं आएगा, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ अवर इम्यूनिटी। तो ये बाहर आती है तो उसको बाहर निकाल ही फेंकिए, क्योंकि उसके साथ बहुत सारे वायरस बैक्टीरिया उसके अंदर प्रेजेंट होंगे, तो उसको निगल मत जाना। बहुत गंदे बच्चे होते हैं, वो निगल जाते हैं, उसको निगलना नहीं है, वरना वो वायरस बैक्टीरिया बॉडी के अंदर चले जाएंगे, तो उसको बाहर निकाल फेंकिए। ओके, नाउ इट इज फाउंड इन द रेस्पिरेटरी ट्रैक एंड ऑल्सो लाइंस, ओविडक्ट, स्पर्म डक्ट, किडनी ट्यूबुल्स। देखिए, बहुत सारे हमारे बॉडी के इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स है जिसके अंदर मूवमेंट नेसेसरी है, वैसे सारे ऑर्गन के अंदर सीलिएटेड कॉलमिनर एपिथेलियम इनर लाइनिंग में प्रेजेंट है। जैसे कि रेस्पिरेटरी ट्रैक, आपको पता ही है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक में, मैंने अभी बताया नोज के अंदर ये प्रेजेंट है। एंड ऑल्सो लाइंस, ओविडक्ट, ओविडक्ट मतलब फीमेल की बॉडी में जो आता है ओविडक्ट, जो ओवा मतलब एग सेल को मूवमेंट में सपोर्ट करता है। एग सेल जैसे ही ओवरी में से प्रोड्यूस होंगे, वो ओविडक्ट से होके कहाँ आएंगे, यूटेरस में, तो वो उनके मूवमेंट के लिए, सपोर्ट के लिए ये सीलिएटेड कॉलमिनर प्रेजेंट है वहां पे। ओके, इनर लाइनिंग में। वैसे ही स्पर्म डक्ट जो स्पर्म को कलेक्ट करके मूवमेंट करवाएगा, वो उसके इनर लाइनिंग में भी सीलिएटेड कॉलमिनर प्रेजेंट है। किडनी ट्यूब्यूल्स, उसमें भी सीलिएटेड कॉलमिनर प्रेजेंट है। अब आप बोलोगे किडनी ट्यूब्यूल में क्या जरूरत, क्यों भाई क्यों नहीं जरूरत, वहां पे भी बहुत सारा मटेरियल ट्रांसपोर्ट हो रहा है और वहीं से तो हमारा पूरा ब्लड प्योरीफाई हो रहा है। तो ब्लड प्योरिफिकेशन में ये किडनी ट्यूब्यूल्स हमें सपोर्ट करती है यूरिन प्रोड्यूस करने में, तो यूरिन ट्रांसपोर्ट होना चाहिए कि नहीं, तो उसके लिए ये सपोर्ट करता है। ओके, नाउ लास्ट टाइप, ग्लैंडुलर एपिथेलियम। अब आप बोलोगे ये ग्लैंड का मतलब क्या है, बहुत सुना है। तो ग्लैंडुलर एपिथेलियम का मतलब होता है, ग्लैंड का मतलब है बैग लाइक स्ट्रक्चर। ओके, तो बैग लाइक स्ट्रक्चर है उसका शेप। ग्लैंड सेल सीक्रेट सब्सटेंस एट द एपिथेलियल सरफेस। अभी ये बैग लाइक स्ट्रक्चर है, उसके अंदर से जो भी सब्सटेंस सीक्रेट होगा वो एपिथेलियल सेल की सरफेस पे आएगा, जो हमारे लिए सपोर्टिव मटेरियल है। Sometimes portion of epithelial tissue falls inward. This result in the formation of multicellular gland. Its tissue is called glandular epithelium. कितना इजी है, epithelial tissues ही है, लेकिन वो ऐसे inwardly fold हुए होते हैं कि bag like structure बन जाता है, जिसको नया नाम मिल गया है glandular epithelium. Now ये जितने भी सारे epithelial tissues हमने देखे, सारे type के, 5 types के, okay? तो वो 5 types के जितने भी एपिथेलियल टिश्यूज हैं, उनके बेसिक फंक्शंस क्या है वो हम देखते हैं। फर्स्ट है, पहला काम उसका क्या है, प्रोटेक्शन का। तो इट प्रोटेक्ट्स द अंडरलाइंग सेल्स फ्रॉम ड्राइंग, इंजरी, इन्फेक्शंस एंड ऑल्सो फ्रॉम हार्मफुल इफेक्ट्स ऑफ केमिकल। ये सारे हार्मफुल, ये सारे खतरों से हमें बचाता है, अंडरलाइंग सेल के ड्राई होने से, इंजरी से, इन्फेक्शन से एंड हार्मफुल केमिकल से प्रोटेक्ट करता है। सेकंड देखें, इट प्लेज अ वाइटर रोल इन रेगुलेटिंग द एक्सचेंज ऑफ मटेरियल बिटवीन द बॉडी एंड एक्सटर्नल एनवायरनमेंट एंड बिटवीन डिफरेंट बॉडी पार्ट्स। हमारे सारे बॉडी पार्ट्स में इंटरनली भी सब ट्रांसपोर्ट होना, मटेरियल एक्सचेंज होना बहुत ही जरूरी है, तो ये ट्रांसपोर्टेशन में सपोर्ट करता है। एंड दूसरा, एनवायरनमेंट के साथ भी ट्रांसपोर्टेशन जरूरी है बॉडी का, जैसे कि ऑक्सीजन हमें अंदर लेना ही लेना है एंड कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में बाहर रिलीज करना ही करना है, तो ये एक्सचेंज हो गया गैसेस का, तो इसके लिए भी सपोर्ट करते हैं एपिथेलियल टिश्यूज। थर्ड, इट हेल्प्स इन एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स इन एंड इन डिफ्यूजन ऑफ गैसेस। तो ये काम के लिए भी यही सपोर्ट करते हैं, फिर वो प्लांट हो या हमारी बॉडी हो, सब में वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स का एब्जॉर्प्शन जहां भी होता है वहां पे ये सपोर्ट करते हैं, एंड गैसेस का डिफ्यूजन उसके लिए भी सपोर्ट करते हैं। एंड लास्ट फंक्शन, इट हेल्प्स इन एलिमिनेशन ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स फ्रॉम द बॉडी। बॉडी में से वेस्ट प्रोडक्ट को एलिमिनेट करने में भी सपोर्ट करता है, जैसे कि CO2 है, वेस्ट है, उसको रिमूव करेगा, यूरिन है, वेस्ट है, उसको रिमूव आउट करने में सपोर्ट करेगा। वैसे बहुत सारे वेस्ट प्रोडक्ट को एलिमिनेट करने के लिए भी ये बॉडी को सपोर्ट करेगा। कितना इंपॉर्टेंट है ना एपिथेलियल टिश्यू हमारे लिए, अगर ये हमारी बॉडी में नहीं होता तो ये चारों फंक्शन नहीं होते,
और आप सोच लीजिए कि अगर ये चार फंक्शन हमारी बॉडी में ना हुए होते हो तो अब तक हम जिंदा भी नहीं रहे होंगे। क्यों? बहुत सारी इंजरी हो जाती, बहुत सारे इन्फेक्शन लग जाते, बहुत सारे हार्मफुल केमिकल्स उस पर अफेक्ट कर देते, हमारी बॉडी में इम्पोर्टेंट मटेरियल का ट्रांसफर ही नहीं होता और जो वेस्ट है वो अंदर का अंदर ही सड़ता रहता, तो बॉडी के बाकी सारे डिपार्टमेंट को भी सड़ा देता। तो ये सारा जो इम्पोर्टेंट टास्क है वो हमारा एपिथेलियल टिश्यू कर देता है। तो सोच लीजिए कितना इम्पोर्टेंट है हमारी बॉडी के लिए। तो ये आपको पढ़ के आज प्रिपेयर कर लेना है, रेडी कर लेना है, इसके कीवर्ड लिख देने हैं नोटबुक में। और देखिए जैसे पैराग्राफ में यहाँ पे दिया है वैसे ही पैराग्राफ मत बनाना, मेमोरी टेक्निक यूज करके उसको आप कीवर्ड्स में कन्वर्ट करना, टेबल बनाना, चार्ट के फॉर्म में लिख सकते हो और ऐसे डिजाइनर फॉर्म में लिख सकते हो कि आपके दिमाग को आपको बार बार पढ़ने की इच्छा हो आप ही की बुक में से। ओके, तो ये सपोर्टेड मटेरियल है, इससे सपोर्ट लेके, इससे गाइडेंस लेके आप अपना कीवर्ड बनाइए इसके ऊपर से। ओके, नाउ आज के लिए हम एपिथेलियल टिश्यूज ही पढ़ेंगे। और याद रखना इसके अंदर इम्पोर्टेंट तीन चीजें हैं। एक तो वो कैसा है, उसके कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी, सेकंड उसका लोकेशन वो कहाँ पे प्रेजेंट है, एंड थर्ड इसके फंक्शन उसका काम क्या है। ओके, तो ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। तो आप एक टेबल भी बना सकते हो जिसमें एपिथेलियल टिश्यूज के फर्स्ट कॉलम में नाम रहेंगे, सेकंड में उसके कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी रहेंगे, थर्ड कॉलम में रहेगा उसका लोकेशन कहाँ पे वो प्रेजेंट है बॉडी में, एंड फोर्थ में कहाँ क्या रहेगा उसके फंक्शंस। ओके, तो ऐसे एक टेबल भी बना सकते हो जिससे आपका काम आसान हो जाएगा। ये सारे जो वर्ड्स है, पैराग्राफ्स है, उसको आप टेबल में कन्वर्ट कर सकते हो। देखिए ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है और ये इसका लोकेशन है, और फंक्शन वो तो आपको पता ही है लास्ट में है ही, तो उसमें से ये कौन सा फंक्शन कर रहा है आपको पता चल ही जाएगा। यहाँ पे लिखा भी है ट्रांसपोर्ट करने में, ट्रांसपोर्टेशन इसका फंक्शन है। तो ऐसे इसमें से आप टेबल बना सकते हो, बहुत ही आसान काम है। ओके, तो आज के लिए इतना ही। एपिथेलियल टिश्यूज यहाँ पे हमारे फिनिश होते हैं। अब कल हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कनेक्टिव टिश्यूज। ओके, अगर आपको कुछ डाउट है तो नोट डाउन कर दीजिए, क्वेरी सॉल्यूशन आवर्स में हम उसको क्लियर कर देंगे। क्लियर? ओके, तो टाटा, बाय बाय।